नमस्कार, मु बरखा आज आपण को आम चैनल रे स्वागत करुच्ची। आज आम आलोचना करबा छिंक जदि आमर होईची ताहाले तार सब कौन कारण रही ताकू किपरि आमे हवा आगुरु रोकी दबा एवं तापरे जानिबा कि छिंक न हबा पई कौन सब घरोई उपचार रही। किंतु एबे जाके जदि आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करना हंती ताहाले सब्सक्राइब कर नियंतु। भूलिबेनी बेल बटन ने क्लिक करिया को। बेल बटन ने क्लिक कले आपण नोटिफिकेशन पाई परिबे आमर अपकमिंग वीडियोज रा। एवं आपण को जदि आम वीडियोज पसंद आछी ताहाले लाइक कमेंट और शेयर करिया को भूलिबेनी। ता सहित आमे जहाँ भी उपाय कहिबु आपण सही मध्यरु कोनोसी भी गोटे करंतु एवं आपण को एक्सपीरियंस आम सहित कमेंट सेक्शन में शेयर करंतु एवं आपण हमको जणातु को उपायटा पई आपणकर छिंक बंद होईची। तो चलंतु प्रथमे आमे जानिबा कि छिंक हबार कौन सब कारण रही, कौन पई कि विभिन्न लोकों को छिंक होइताए। प्रथम जिनस होची बहुत लोकों को डस्ट एलर्जी होइची से पई कि सेमानकर छिंक होइताए। द्वितीय जिनस होची जदि आपन को ठंडा होइची ताहाले नाक बंद होइथिबारु आपनकर छिंक होइताए। तृतीय जिनस होची जदि आपण खरारु अधिक समय बुलुचंती ताहाले मध्य आपणकर छिंक होइताए जेहेतु खरारु आपणकर नाक सुखी जाइथाए एवं आपणकर छिंक होइताए। चतुर्थ जिनस होची जदि आपण अधिक एक्सरसाइज करचंती किंबा खरारे बुलुचंती एवं आपणको शरीररु झाळ अधिक मात्रा रे बाहाउची ताहाले झाळ गंधरु मध्य बहुत जनकर छिंक होइताए। नहले जदि गोटे महिला किंबा झियो गर्भ धारण करची ताहाले मध्य सेमानकर छिंक होइथाए। तापर जिनस होची बहुत लोकमानंकु गृहपालित पशुमानक गंधरु मध्य छिंक होइथाए। तापर जिनस होची जदि गोटे लोक पर्टिकुलर फूल को सुंघी दउची ताहाले तार मध्य छिंक होइथाए। तापर जिनस होची बहुत लोकंकु परफ्यूम एवं डिओरु छिंक होइथाए गोटे पर्टिकुलर सेंट जोटा तांको स्वास्थ्य पई हानिकारक होइथाए किंबा सही सेंटटा तांको एलर्जी करैथाए। एवं बहुत लोकमानंकर स्मोक किंबा धुआरु मध्य छिंक होइथाए जेपरि सेमाने जदि देखिदेबे किंबा तांको स्मेल आसी जिवो कोनोसी लोक सिगरेट टाणुची ताहाले सिगरेट रो धुआरु तांकर छिंक होइथाए। नहले गाड़ी रो जो धुआं बाहरे सेथुरु मध्य छिंक होइथाए। तो प्रथमे आपण जानंतु कि आपणकर कौन सब कारण रही जो पे कि आपणकर छिंक होची। तो एबे हमें जानिबा कि छिंक को किपरि आमे हवा आगुरु रोकी दबा। ता पे कि हमर प्रिवेंटिव मेजर्स होची जेतेबेले आपण कुआडे भी बाहर को बुलिया को जाउचंती सेतेबेले महिला एवं पुरुष आपण माने मुहरे गोटे मास्क लगे कि जानतु हेले आपण कोनोसी भी एलर्जी सहित कांटेक्ट रे आसी न थांती एवं आपणकर छिंक होई न थाए ता सहित आपण सुस्थ मध्य रही थांती। द्वितीय जिनस होची जदि आपण माने बाहर को बुलिया को जाइचंती एवं घर को फेरिलेनी ताले घर को फेरिबा मात्रे आपण तुरंत जाइकरी हाथ एवं मुह धोई देबे। हेले आपण हाथ रे एवं मुह रे जदि कोनोसी प्रकार एलर्जी किंबा डस्ट लागिची ताले सीए बाहरी जाइथाए एवं आपणकर छिंक बंद हो जाइथाए। एबे हमें जानिबा कि छिंक बंद करिया पई कौन सब घरोई उपचार रही। तो प्रथम उपाय होची जदि आपणकर थंडारू किंबा डस्ट एलर्जी रु छिंक होची ताहाले आपण सखाळु गोटे छोट खंड अदा नेबे। अदा को भल से धोई देबे एवं तापरे ता चोपा छड़े देबे। तो चोपा छड़ेला परे आपण पाटी रे सेई अदाटा को पके धीरे धीरे किना चोबेबे। सेटा जेतेला आपण चोबौथिबे ता परे परे सांगे सांगे गोटे छोट चामच महू चाटी देबे। हेले आपणकर तुरंत छिंक बंद हो जाइथाए।
जदि आपण एटा न कर परिबे ताहले आपण पान मुहुरी खाइकी मध्य आपणकर छिंक बंद कर परिबे। पान मुहुरी आम स्वास्थ्य पई बहुत लाभदायक होई थाए एवं आपण को जदि पान मुहुरीर उपकारिता उपरे जानिबार अछि ताहले आपण आम चैनल को जाइकी पान मुहुरीर उपकारिता उपरे जानि परिबे। आम चैनल ले पान मुहुर उपकारितार गोटे वीडियो अच्छे सेटा देखंतु एवं जानंतु कि सी किपरि आम स्वास्थ्य पई लाभदायक होता है। ता सहित जदि आपण पान मुहुरी खाई पाउनांती ताहले कुआडे भी बाहर को गला बेले किंबा कॉलेज किंबा स्कूल गला बेले जदि आपण को लागुची कि आपणकर कोनोसी भी जिंसर एलर्जी अछि ताहले सबु बेले आपणक रुमाल ले यूकलिप्टास तेल 2 किंबा 3 बुंदा पकेकी रखिबे। हेले जेतेबेले आपण बाहर को जाउचंदी सेतेबेले सेही रुमालटा आपण नाकरे दे देबे। हेले आपणकर छिंक बंद होई जाई थाए। नहले आपण कोनोसी भी प्रकार तेलिया जिंस आपणकर नाक ऊपर एवं हाथ रे लगे देबे। हेले आपणकर छिंक होई न थाए एवं आपण सुस्थ रही थांती। नहले आपण मेथीर चाहा बनेकी मध्य छिंक बंद कर परिबे। सेथिपाई कि आपन को गोटे कप पानी गोटे छोट चामच मेथीर मंजी दरकार। आपण गोटे कप पानी को गोटे बड़ जगार नहीं जिबे एवं तापरे सेतिरे गोटे छोट चामच मेथी मंजी को पकाइकी भले से फुटाई देबे। जेतेबेले मेथी मंजीटा फुटी आसीबो ताकू आपण आउ गोटे कप रे छाणी देबे। छाणी देला परे सेटा जेतेबेले उषुम होई आसीबो सेतेबेले गोटे छोट चामच महू मिसाइकी जदि आपण दिन जाक भितरे 2 थर किंबा 3 थर पिउचंती ताहले आपणकर छिंक बंद होई थाए एवं आपण सुस्थ रही थांती। तो आज आमे जानिले कि छिंक हबार कोन सब कारण रहिछि तापरे जानले कि छिंक को किपरि हबा आगुरु आमे बंद कर दोचे एवं शेषरे जानले कि छिंक को किपरि आमे घरोई उपचार रे भलो कर परिबा। तो आज पई एतिकी आपण को सहित पुणी देखा हबो किंतु एबे जाके जदि आपण हम चैनल को सब्सक्राइब करना हंती ताहले सब्सक्राइब कर नियंतु। भूलिबेनी बेल बटन ने क्लिक करिया को। बेल बटन ने क्लिक कले आपण नोटिफिकेशन पाई परिबे हमर अपकमिंग वीडियोज रा एवं आपण को जदि हम वीडियोस पसंद आछि ताहले लाइक कमेंट और शेयर करिया को भूलिबेनी। ता सहित आपण हमकु फेसबुक इंस्टाग्राम एवं ट्विटर रे फॉलो मध्य करंतु हेले आपण अपडेटेड रहि जबे। तो आजि पई एतिकी रहुची। नमस्कार।